अस्सलामु अलैकुम डियर व्यूवर्स। ख्वाबों की ताबीर के आपके फेवरेट चैनल ड्रीम इन्फो से मैं हूं प्रोफेसर शब्बीर अहमद। हमारा आज का टॉपिक है ख्वाब के अंदर खराद यानी लकड़ी या लोहे को छीलने वाली मशीन देखना या उस पर काम करने वाले खरादिये को देखना। अगर किसी भाई बहन ने ख्वाब के अंदर खराद मशीन देखी है, उस पर लकड़ी का काम हो रहा है या लोहे का काम हो रहा है, तो इसकी क्या मुख्तलिफ ताबीरात हो सकती हैं। चलिए अपने टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। ख्वाब में खराद देखना। अगर किसी भाई बहन ने ख्वाब के अंदर लकड़ी पर खराद का काम करते हुए देखा है, तो इसका मतलब है कि ख्वाब देखने वाला किसी दुश्मन के धोखे का शिकार होगा या कोई शैतानी तबीयत रखने वाला आदमी आपके साथ शरारत करेगा, आपको धोखा देगा, आपके साथ झूठ बोलेगा या खुदा न खास्ता आपको नुकसान पहुंचाने का इरादा रखता है। इसी तरह अगर कोई शख्स ख्वाब के अंदर लोहे की खराद पर काम करते हुए खरादिये को देखे, तो इसका मतलब आप अपने अमल और काम के साथ अपनी जिंदगी के अंदर राहत पाएंगे, खुशी पाएंगे। आप किसी सफर पर निकलेंगे और यह सफर बखैर व आफियत कामयाबी के साथ तकमील तक पहुंचेगा। इसी तरह अगर आप गैर शादीशुदा हैं और किसी भाई बहन ने ख्वाब में खराद पर काम करते हुए किसी शख्स को देखा है, तो इसका मतलब है कि अल्लाह ताला जल्द आपकी शादी का इंतजाम फरमा देगा। अगर आप शादीशुदा हैं और आपकी शादी को 1 या 1.5 साल हुआ है और आपने ख्वाब के अंदर खराद पर लकड़ी या लोहे का काम होते हुए देखा है, तो इसका मतलब है कि अल्लाह ताला आपकी औलाद में कसरत अता फरमाएगा, यानी आपकी नस्ल बकसरत फैलेगी, फलेगी और फूलेगी। बाज़ औक़ात ख्वाब के अंदर खरादिये को देखना किसी ऐसे शख्स को देखना होता है जो मुनाफकत का मुआमला करता है, झूठ बोलता है, धोखा देता है या फ्रॉड करता है या झूठी कस्में खाकर आपको किसी बात का यकीन दिलाना चाहता है। अब डिपेंड करता है कि आपने ख्वाब किस सूरत हाल के अंदर देखा है और आप किस सिचुएशन से गुजर रहे हैं, तो उस सिचुएशन के मुताबिक आपके ख्वाब की ताबीर आएगी। मैं दुआ गो हूं अल्लाह ताला आपके ख्वाब को आपके लिए अच्छी ताबीर अता फरमाए। शब्बीर अहमद को इजाजत दीजिए, फिर हाजिर होंगे किसी नए ख्वाब की ताबीर के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।